जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है। अरे नेटवर्क प्रॉब्लम था, नेटवर्क प्रॉब्लम। वाह गाड़ी, मजा आ गया देख। किधर भी बैठ जाता हूँ मैं। हट हट साला, हट हट। पहली बार कुर्सी पे बैठा हूँ। हट साला, अब कुर्सी पे ही नहीं बैठूंगा कभी भी। मन नहीं लग रहा था, मारा फेंक के साले को, दिमाग खराब हुआ, बाहर में आ गया। देखो मजा आ रहा है ना। और ये मेरे दोस्त सब आम खा रहे हैं, देख सकते हो। मजा आया तो सब्सक्राइब।